नमस्ते। ओवरव्यू में आपका स्वागत है। हमेशा की तरह 3 विषय। इलेक्शन के समय ही क्यों एक्टिव होती है ईडी। दूसरा, एआईएडीएमके का ऐलान, बीजेपी सरकार में साथ लायक नहीं। तीसरा, 90-10 की लड़ाई में सब दल दुखी। इन तीनों विषयों पर बात करने से पहले हमेशा की तरह आपसे आग्रह, चैनल को सब्सक्राइब करें और हो सके तो चैनल की मेंबरशिप भी ले लें। मेंबरशिप का मतलब कि हर महीने आपको एक छोटी रकम हमें आर्थिक सहयोग के रूप में देनी होती है, और अगर आप हर महीने का कमिटमेंट नहीं करना चाहते हैं तो एक बार एक मुश्त भी आप हमारा आर्थिक सहयोग कर सकते हैं। चैनल को ठीक से चलाने के लिए आपके इस आर्थिक सहयोग की आवश्यकता है। अब सबसे पहली बात, इलेक्शन के समय ही क्यों एक्टिव होती है ईडी। एकदम से ईडी फिर एक्टिव हो गई, और एक पुरानी जो केस चल रहा था जिसमें राहुल गांधी सोनिया गांधी को एक बार बुला के उनका वक्तव्य लिया जा चुका है, कई कई दिन बिठा के उनसे बातचीत की जा चुकी है, उसमें अब चार्जशीट दाखिल कर दी गई है ईडी की तरफ से। और 9 अप्रैल को चार्जशीट दाखिल की गई है, 25 अप्रैल को डेट लगी हुई है, और ऐसा अटकल लगाई जा रही है या ऐसा माहौल बनाया जा रहा है कि राहुल गांधी और सोनिया गांधी को फिर से गिरफ्तार किया जाएगा। इसी उसमें दूसरी तरफ रॉबर्ट वाड्रा को पिछले 3 दिन से लगातार ईडी ऑफिस बुलाते हैं, वो वहाँ जाते हैं, उनके सवालों के जवाब देते हैं। उनका करीब 23 उन्होंने अभी तक उनको कई बार बुलाया गया है रॉबर्ट वाड्रा को। और ये आप भी जानते हैं कि अगर रॉबर्ट वाड्रा या गांधी परिवार के किसी के ऊपर इतना भी कोई एविडेंस मिल गया होता तो अब तक वो मतलब उस सज़ा पे कोशिश ये हो गई होती कि उनको फांसी की सज़ा मिल जाए। तो वो कुछ इस तरह के उसमें कुछ मिल रहा नहीं है, तो तंगी करो इसमें। अच्छा, तंग इसलिए करो कि अगर इलेक्शन सामने है बिहार का, और गुजरात में राहुल गांधी ने अपना ये एक मोर्चा खोल दिया है कि यहीं से वापसी होगी कांग्रेस की, तो ये बीजेपी के लिए बहुत अनकंफर्टेबल है। बीजेपी को एक ही चीज़ आती है, वोट मांगना है तो हिंदू मुस्लिम हिंदू मुस्लिम हिंदू मुस्लिम, इंडिया पाकिस्तान इंडिया पाकिस्तान इंडिया पाकिस्तान, मंदिर मस्जिद मंदिर मस्जिद मंदिर मस्जिद। और दूसरी पार्टी को वोट ना दे पाए तो उसके एसेट फ्रीज कर लो, उसके नेताओं को, हेमंत सोरेन हो चाहे अरविंद केजरीवाल हो, कई जगह देखा, को जेल में डाल दो, उनको इलेक्शन मत करने दो। और फिर इलेक्शन कमीशन तो अपने साथ है ही, ईवीएम से लेके वोटर बढ़ाओ, वोटर घटाओ, वोटर काटो, वोटर कुछ करो, सारी बेईमानी करते रहो, लेकिन वो पूरे सिस्टम पे आप कब्जा करके बैठे हुए हैं। ऐसे में पहले तो एक चीज़ ये समझ लीजिए कि ये जो केस है ये है क्या। 1937 में पंडित जवाहरलाल नेहरू ने एक न्यूज़पेपर शुरू किया, नशा हेराल्ड। नशा हेराल्ड को पब्लिश करने वाली कंपनी को इस्टेब्लिश किया गया जिसका नाम AJL था, एसोसिएटेड जर्नल्स लिमिटेड। ये 1937 की कंपनी थी और यही नशा हेराल्ड को प्रकाशित करती थी। इस समय ईडी का चार्ज जो मुख्य है वो ये है कि AJL की जो संपत्ति थी, मतलब मूवेबल और इमूवेबल, उसका 99% उसका जो शेयर था वो एक प्राइवेट फर्म जिसका नाम यंग इंडियन था, उसको महज 50 लाख रुपए में इस कंपनी के शेयर्स ट्रांसफ़र कर दिए गए। मतलब होल्डिंग कंपनी अब इसकी AJL की यंग इंडियन हो गई। जबकि ये भी कह रहे हैं कि उस AJL की जो वैल्यू थी वो 2000 करोड़ से ज़्यादा के उसके एसेट्स से, और जिसमें सबसे प्रमुख रूप से वो बार बार कहा जा रहा है कि पंचकुला में एक प्लॉट था और जिसमें AJL की बिल्डिंग बनी हुई थी। ये AJL का प्लॉट क्या था, थोड़ा इसको भी समझ लीजिए, क्योंकि ये क्या है और क्या मामला है। पहले तो AJL के जो ऑफिस बेरर होते थे वो गांधी नेहरू परिवार के जो विश्वसनीय होते थे, वही विश्वासपात्र इसमें रखे जाते थे। दूसरी तरफ जो यंग इंडियन है, उसके यंग इंडियन क्या है, यंग इंडियन सेक्शन 25 जो भारत का कंपनीज एक्ट है उसमें एक फॉर्म्ड एक कंपनी है, जिसका मतलब ये होता है कि ये जो कंपनी है ये प्रॉफिट के लिए, नॉट फॉर प्रॉफिट, चैरिटेबल कंपनी है और ये प्रॉफिट के लिए नहीं है। दूसरा, राहुल गांधी और सोनिया गांधी के पास इसमें 38% मतलब 76% शेयर राहुल गांधी सोनिया गांधी के पास है यंग इंडिया के, और 24% जो बचे हुए शेयर हैं वो मोतीलाल वोरा जी और ऑस्कर फर्नांडिस के पास है। मोतीलाल वोरा जी और ऑस्कर फर्नांडिस दोनों लोगों की मृत्यु हो चुकी है कोरोना के दौरान। अब ये तो मैंने यंग इंडियन का बता दिया। दूसरी तरफ जो AJL है, AJL में
मोतीलाल वोरा जी और ऑस्कर फर्नांडिस, ये तो डायरेक्टर थे ही। बाकी जो लोग इसमें थे उसमें दीपेंद्र हुडा, सैम पित्रोदा जी, दीपक बारबरिया जी और सुमन दुबे जी, ये 4 लोग उसके और ऑफिस बेरर थे। तो 6 में 2 लोगों की मृत्यु हो गई, ये 4 लोग बचे हैं। अब मूल मुद्दा जिसको ये घुमा फिरा के बना रहे हैं वो ये है कि पंचकुला में जो हरियाणा उसमें आता है, गवर्नमेंट के अंदर आता है, उसमें एक 3360 गज का प्लॉट C17 सेक्टर 6 में इनको अलॉट किया गया। ये प्लॉट अलॉट हुआ था 1982 में, जब भजन लाल कांग्रेस के चीफ मिनिस्टर थे। तो AGL को ये प्लॉट एक उन्होंने 59 लाख रुपए में अलॉट कर दिया था कि भाई आप अपना ऑफिस बना, 1982 में। उसके 14 साल बाद 1996 में हुडा ने वो प्लॉट वापस ले लिया, क्योंकि कंडीशन ये थी कि 2 साल के अंदर आपको बिल्डिंग बनानी होती है। ये LDA में सब जगह कंडीशन होती है। क्योंकि आप बिल्डिंग नहीं बना पाए, इसलिए हम वो प्लॉट वापस लेते हैं, ठीक है। और शायद कुछ पैसा भी नहीं जमा कर पाए थे। फिर 2005 में हुडा जी, भूपेंद्र हुडा जी कांग्रेस के चीफ मिनिस्टर बने और ये 2 बार चीफ मिनिस्टर रहे। तो 2005 से 2014 तक यही चीफ मिनिस्टर थे। ये चीफ मिनिस्टर बनने के 6 महीने के अंदर इन्होंने वही जो प्लॉट था C17 सेक्टर 6 वाला, 3360 गज वाला, उसको वापस फिर अलॉट कर दिया AGL को। और उसको अब जो उसका जो खुरपे ये रहा कि मोतीलाल वोरा जी की एक एप्लीकेशन के ऊपर ही किया, भाई हमारा ऐसे तरह से आप इसको कर दीजिए। इस समय AGL को कुल देना पड़ा 69.39 लाख, 69,39,00,000 रुपया। 23 साल पहले इस प्लॉट की कीमत थी 59.39 लाख, 59,39,00,000 रुपया। अब ये 23 साल का इंटरेस्ट करीब 10 लाख लगा के ये पैसा दे दिया, ये हो गया। और ये पैसा जमा करके ये प्लॉट उनके नाम हो गया। और हुडा जी जब दूसरी बार चीफ मिनिस्टर थे, वो 2014 में उनका टर्म खत्म हो रहा था, उससे 2 महीना पहले अगस्त में यहाँ बिल्डिंग भी बन गई। उसका ऑक्यूपेशनल सर्टिफिकेट होता है जो सरकार देती है, वो भी दे दिया गया, मतलब बिल्डिंग तैयार वो हो गया। 2014 में बीजेपी की सरकार खट्टर जी के आई। अब खट्टर जी ने ढूंढना शुरू किया कि कहाँ कहाँ मैं इन लोगों को तंग कर सकता हूँ। तो हरियाणा गवर्नमेंट ने एक इंक्वायरी ऑर्डर कर दी। फिर उसके बाद कि ये जो प्लॉट हुआ है, देखिए साहब, ये प्लॉट को इसमें राजस्व का लॉस हुआ और ये कई ज़्यादा, भाई 23 साल में नेचुरली उसका दाम बढ़ गया था। तो कुल मामला ये है, पहले इसमें ED ने केस दर्ज किया, फिर CBI ने भी दर्ज कर लिया और इत्यादि इत्यादि करते कराते ये मामला हो गया। अब जो मूल मुद्दा ये है कि इस समय इसको हवा दो। और मेरे हिसाब से जो बढ़ रहा है, इतना पैसा हो गया, इतना हवा हो गया, यंग इंडियन भी इनका, AGL भी इनका, वो बेसिकली एक ही अम्ब्रेला के अंदर की 2 कंपनीज हैं। कोई बाहर वाले को नहीं बेचा गया है, कोई उस तरह का नहीं है। मामला सारा ये है और उसी को लेके रोज धमकी दी जाती है। मुख्य मुद्दा सबको समझ में आ रहा है कि अगर घर में इस तरह का राहुल वाड्रा को बुलाया जा रहा है तो भाई नेचुरली जो भी आप कहिए, प्रियंका गांधी भी परेशान होती होंगी, सोनिया गांधी भी परेशान होते होंगे और राहुल गांधी के भी कंसर्न तो है ही। तो यह है कि किसी तरह से बिहार इलेक्शन पे फोकस हटे, किसी तरह से गुजरात इलेक्शन पे फोकस हटे। और दूसरा एक काम कि एक आदमी को लगातार गाली देते रहो, तो उसमें बीजेपी ने बहुत सक्सेसफुली राहुल गांधी को करीब 10-20 साल बहुत कई 100 करोड़ रुपए लगा के उनको पप्पू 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 डिक्लेयर किया था। लेकिन वो अपने आप आज पप्पू क्या है और कौन पप्पू पन्ने का काम कर रहा है, कौन गप्पू है, कौन पप्पू है, कौन इस देश के साथ क्या कर रहा है, ये दुनिया के सामने साफ हो गया है। तो कुल मुद्दा यह है कि राहुल गांधी के और कांग्रेस की राह को और मुश्किल जितना कर सकते हैं, ED CBI ये सब करके इसको मुश्किल और राह कर दी जाए। अब आ जाती है बात दूसरे की, AIADMK का ऐलान बीजेपी सरकार के साथ कि सरकार में साथ लायक नहीं। हुआ ये कि अभी 2-4 दिन पहले आपने देखा था कि अमित शाह साहब मद्रास गए, अन्नामलाई जी का हाथ एक हाथ में पकड़ के, और जो पलानी स्वामी जी हैं AIADMK के, उनका एक हाथ में पकड़ के, दोनों का हाथ पकड़ के विजयी मुद्रा जीत गए थे। वो तो दिला के आ गए थे। उनके हिसाब से मामला एक तरफा था, बिल्कुल
बुरी तरह से वो हरा दिया। अब क्या रहे हैं, ये सब तो करके आ गए कि हम लोग एनडीए के साथ गठबंधन हो गया, और मोदी जी भी कूद गए, मुझे कहा भूतपूर्व गठबंधन, ऐसा गठबंधन हुआ ही नहीं, और अब की ये कर देंगे वो कर देंगे। वहाँ से अभी ये पहुँचे भी नहीं थे। अगर कार आर से जाते तो अभी दिल्ली नहीं पहुँचते, पैदल जाते तो अभी कई साल में पहुँचते। इनका जहाज़ शायद अभी पहुँच ही रहा होगा कि इधर से पलानी स्वामी जी जो एआईडीएमके के हैं, ये एआईडीएमके के जनरल सेक्रेटरी हैं, लीडर ऑफ अपोजिशन हैं, उन्होंने बिल्कुल साफ कर दिया कि हमारी कोई कोलिएशन गवर्नमेंट तमिलनाडु में नहीं बनेगी। अगर हम चुनाव जीत भी जाते हैं तो हम बीजेपी के साथ सरकार नहीं बनाएंगे, और वो जो हमारा गठबंधन है वो केवल इलेक्शन के लिए है। तो आप अच्छे बुरे सब लोगों के साथ इलेक्शन जिसने लड़ा है, आज जो इलेक्शन को जानता है, अच्छे आदमी, बुरे आदमी, काला आदमी, गोरा आदमी, लंबा आदमी, छोटा आदमी, सबके साथ आदमी लड़ता है। मैं बाकी चीज़ें नहीं कह रहा हूँ। तो बीजेपी के साथ उनको भाई आदमी लगता है इनको साथ ले लो, तो कम से कम जो हेरा फेरी वाला फैक्टर उसको तो तुम रोक लोगे, क्योंकि एक हेरा फेरी भी अच्छा फैक्टर हो गया है। तो और दूसरा फैक्टर ये जो ईडी सीबीआई का है, तो शायद इसलिए हुआ है। और लेकिन उन्होंने साफ किया है कि हम इनके साथ इलेक्शन नहीं लड़ेंगे, क्योंकि ये वो कह रहे हैं पलानी ईपीएस साहब कि अमित शाह साहब ने कहा है कि और मोदी फॉर दिल्ली एंड ईपीएस फॉर तमिलनाडु। तो इसलिए साहब ये तो हम अपनी सरकार बनाएंगे, हम बीजेपी को इसमें पार्टिसिपेट नहीं कराएंगे। समझने वाली चीज़ ये हो रही है कि डीएमके के लेड जो वहाँ पे गठबंधन है वो लोकसभा में एक्सीडिंगली वेल कर रहा है, विधानसभा में बहुत अच्छा कर रहा है। और एक बड़ा कारण ये था कि मतलब वो सारी सीटें एक तरह से स्वीप कर रहा है। 2021 का जो आखिरी इलेक्शन हुआ था, वहाँ की कुल तमिलनाडु में 234 सीटें हैं। डीएमके 188 सीट पे लड़ा और 133 सीट पे जीता। मतलब 234 में 117 सीट पे होता है, इसमें 133 सीट पे अकेले डीएमके है। कांग्रेस 25 में से 18 सीट जीती और बाकी इनके गठबंधन के और लोग जीते, और कुल इनको 41.97% वोट मिला हुआ था। डीएमके और बीजेपी का अपना कुछ है, खटर पटर होती रहती है, कभी साथ लड़ते हैं कभी नहीं लड़ते हैं। अभी क्या हो गया है कि कुछ मामला इस तरह से बैठ गया है, स्टालिन ने एक साउथ का एक व्यू ये रख लिया है कि भाई बीजेपी एंटी फेडरलिज्म है, एंटी साउथ इंडिया है, डीलिमिटेशन में हम लोग को नुकसान होगा। अब ऐसे डिस्पेंसेशन में एआईएडीएमके को एक तो वोट के चक्कर में भी, और जनरली उसको ये नहीं दिखाना है कि वो बीजेपी के साथ खड़ी है। अब उससे वो साथ लड़ना भी है, लड़ना इसलिए साथ है, ईडी सीबीआई इलेक्शन कमीशन, मतलब नाम लेते जाइए कितने, तो उसको भी मैनेज करना है। दूसरी तरफ ये भी दिखाना है कि नहीं हम इतने उनके साथ नहीं हैं। तो इन सबके बीच बीजेपी डरा धमका के कुछ भी कर ले, लेकिन आप वहाँ से पलटते नहीं हैं, और 2 दिन के अंदर आपका ये मामला चेंज हो जाता है कि भैया हम इनके साथ नहीं लड़ेंगे। ये मैं इसलिए बता दूं कि वो जो इनके अन्ना मलाई जी थे, जो अन्ना मलाई जी मार आफत किए थे कि यहाँ से वहाँ पूरा मतलब 234 में 234 सीट ले आएंगे, उनको भी इन्होंने रिप्लेस कर दिया है। तो ये बिल्कुल क्लियर है कि इनको क्या करना है। तो अब ये भी स्पष्ट है कि बीजेपी के अपने सहयोगी जो हैं वो कहते हैं भैया नहीं, तुम साथ इलेक्शन लायक नहीं। और ये भी समझ में एआईएडीएमके को आ गया है कि इनके साथ बहुत ज़्यादा रहेंगे तो उनकी पार्टी को तोड़ के, उस पार्टी को ख़त्म करके कैसे बीजेपी अपने ही सहयोगी के कंधे पे नहीं छाती पे चढ़ के उसको ख़त्म करेगी, ये अब एआईएडीएमके को एक ये चीज़ समझ में आ गई है। अब तीसरी बात, ये 90-10 की लड़ाई में सब दल दुखी हो रहा है। हुआ ये है कि एक कास्ट सर्वे हुआ था, आप सबको याद है, कहाँ कहाँ हुआ था, बिहार में हुआ, कर्नाटक में हुआ। अब कर्नाटक में मूल रूप से कास्ट सर्वे में जो राहुल गांधी एक बात बार बार कह रहे हैं कि भाई ये 90% लोग जो हैं उनके पास कुछ नहीं है, जो 10% है उन्हीं के पास सारे पद हैं, सारे चाहे पॉलिटिकल पद हों, चाहे एग्जीक्यूटिव के पद हों, चाहे जुडिशरी के हों, चाहे प्राइवेट नौकरी हो, चाहे सारी चीज़ें उन्हीं के पास हैं। 90% लोगों के पास कुछ नहीं है। अब कर्नाटक में क्या है कि वहाँ पे जो कास्ट सर्वे हुआ तो वहाँ पे मुख्य रूप से लिंगायत और वोकालिंगा, ये 2 लोग डोमिनेंट कास्ट हैं जो ये कंट्रोल करती हैं। अब कुर्बाज आते हैं जो बेसिकली ठेठ बैकवर्ड हैं। 13 अप्रैल को कास्ट सर्वे की रिपोर्ट विधानसभा में, 17
आज उसका डिस्कशन हो रहा है। वहाँ पे एस्टिमेट ये किया जाता था कि ओबीसी की पॉपुलेशन करीब 30% है कर्नाटक में। निकली कितनी का सर्वे में? 69.6%। 70% केवल ओबीसी है। वोकालिग्गा का ये माना जाता था कि वोकालिग्गा वहाँ पे करीब 17% है, इस तरह से लोग कहते थे। असलियत में कितने निकले? 12.2%, मतलब बढ़ा चढ़ा के। लिंगायत माना जाता था करीब 15% है, निकले 13.6%। तो अब इसको दो तीन चीज़ें ये भी समझनी होगी। सिर्फ कांग्रेस की हम बात करना है क्योंकि ये अभी कांग्रेस में इस तरह के स्वर उठ रहे हैं। कांग्रेस 224 की वहाँ विधानसभा है, उसमें 136 कांग्रेस के विधायक हैं। उस 136 में लिंगायत 37 हैं, वोकालिग्गा 23 हैं। तो इन दोनों समुदाय को मिला के 60, 136 में 60 विधायक केवल वोकालिग्गा और लिंगायत के हैं। और कुल ये कितने परसेंट हुआ? ये 44% के करीब विधायक इन दो कम्युनिटी से आते हैं। और इन दो कम्युनिटी का पार्टिसिपेशन कितना है? ये दो कम्युनिटी का पार्टिसिपेशन करीब 25% से कुछ ज़्यादा है। अब इसको लेके रंबलिंग हो रही है, इसको लेके हो रहा है कि भाई अब की तो राहुल गांधी खुद ही कह रहे हैं, कांग्रेस पार्टी इस पर कमिटेड है कि नहीं नहीं, ये जो 90 हैं उनको इस तरह से पावर शेयरिंग की बात होगी, पार्टिसिपेशन की बात होगी। तो ये मानी हुई बात है कि कांग्रेस का एक धड़ा भी इसकी वजह से असहज है। और ये किसी भी जगह होगा, ये चाहे यूपी हो, चाहे बिहार हो, चाहे जहाँ जहाँ ये बात आएगी 90-10 की, ये तय बात है कि 10% लोग ही सारी जगह काबिज हैं। और जो भी अपने प्रोपोर्शन से ज़्यादा जिसके पास है उसको ये होना ही होना है, उसको दिक्कत होनी है, उसको असहज होना ही होना है। और अगर ऐसी पार्टी में है जहाँ वो विरोध कर सकता है तो विरोध करेगा। लेकिन लार्जर इंटरेस्ट में देश के, अगर आपको याद हो जब मंडल कमीशन आया था तो कितना हंगामा भाई सवर्ण की तरफ से हुआ था कि नहीं नहीं ये हमारी वो नौकरी खा जाएंगे और हमें ये नहीं करेंगे। कुछ उसी तरह की एक बात है। लेकिन अगर सामाजिक न्याय की बात करनी हो, पार्टिसिपेशन की बात करनी हो, क्योंकि रिप्रेजेंटेशन नहीं, अब पार्टिसिपेशन का ज़माना है, तो थोड़ी तकलीफ़ तो सबको होगी। वो तकलीफ़ से कांग्रेस भी नहीं बचेगी, ये भी तय है। लेकिन वहाँ एक राहुल गांधी एक ऐसा व्यक्ति है जो शायद एक तरफ उसके सामने कर्नाटक या कोई भी राज्य है, लेकिन वो शायद अपने इलेक्टोरल गेन के लिए अपने लार्जर जो विचारधारा है उसको कॉम्प्रोमाइज़ नहीं करेंगे। अभी तक ऐसा ही लगा है। क्योंकि एक तरफ एक पार्टी बीजेपी है जो वो देश को, प्रदेश को, विचारधारा को, अच्छे को, बुरे को, महिला को, युवा को, रोजगार को, सबको दांव पे लगा देती है केवल वोट के लिए। पुलवामा हुआ है, चलो इसमें कुछ जुगाड़ करते हैं, पुलवामा शहीद, इसका वोट ले आओ, हर चीज़ में वोट। और दूसरी तरफ एक व्यक्ति वो कहता है नहीं, हमारा नुकसान भी अगर वोट का हो रहा है, लेकिन अगर लार्जर विचारधारा, लार्जर इंटरेस्ट के लिए अगर इलेक्टोरली हमें चोट भी लग रही तो वी आर रेडी फॉर दैट। तो ये मूल रूप से विचारधारा का है। किसी भी पार्टी को थोड़ा सा ये होना होगा। ठीक है, कांग्रेस में कुछ लोगों को इससे तकलीफ है, लेकिन लॉन्ग टर्म जो कांग्रेस की परंपरा या विपक्ष के बहुत से दलों की परंपरा रही है, उसमें इस सामाजिक न्याय की लड़ाई में मुझे लगता है कि किसका कितना है उस प्रोपोर्शन का, और 90-10 की लड़ाई में कर्नाटक एक अपनी पहल ज़रूर दिखाएगा। और ऐसा नहीं है कि वहाँ सारे लोग भाग के बीजेपी में चले जाएंगे। लोग रहेंगे समझने, और उसको जिसको कहते हैं ना एक्सेप्ट करने में हर पार्टी, हर प्रदेश में थोड़ा टाइम लगेगा। थैंक यू सो मच।